गाड़ी के टर्न सिग्नल से क्लिक क्लिक की आवाज क्यों आती है? हैरान कुन साइंस। क्या ये सिर्फ एक आम आवाज है या इसके पीछे कोई हैरान कुन राज छुपा हुआ है? आइए आपको बताते हैं। जब गाड़ी में टर्न सिग्नल ऑन किया जाता है तो डैशबोर्ड पर तीर जलना बुझना शुरू हो जाता है और साथ ही मखसूस रिदम में क्लिक क्लिक की आवाज सुनाई देती है। बेशतर लोग इसे मामूल की बात समझकर नजरअंदाज कर देते हैं, मगर हकीकत इसे कहीं ज्यादा दिलचस्प है। ये निज़ाम पहली बार 1930 की दहाई के आखिर में मुतारिफ कराया गया था। उस वक्त टर्न सिग्नल के अंदर एक खास दो धाती स्प्रिंग नस्ब होता था। जैसे ही ड्राइवर इशारा देता, बिजली उस स्प्रिंग को गर्म कर देती। हरारत की वजह से स्प्रिंग झुकता और एक धाती प्लेट से टकराता, जिससे करंट गुजरकर बल्ब रोशन हो जाता। चंद लम्हों बाद स्प्रिंग ठंडा होकर वापस अपनी जगह आ जाता, करंट मुनक़ता हो जाता और बल्ब बुझ जाता। यही अमल बार बार दोहराया जाता और हर बार स्प्रिंग की हरकत से वो मशहूर क्लिक क्लिक की आवाज भी पैदा होती थी। वक्त के साथ टेक्नोलॉजी बदल गई। थर्मल स्प्रिंग की जगह इलेक्ट्रॉनिक सर्किट्स, इलेक्ट्रॉनिक मैग्नेट्स और कंप्यूटराइज्ड सिस्टम्स ने जगह ले ली। अब बल्ब को जलाने या बुझाने के लिए पुराने तरीके की जरूरत नहीं रही। लेकिन एक दिलचस्प फैसला किया गया। इंजीनियर्स ने जानबूझकर वही क्लिक क्लिक की आवाज बरकरार रखी ताकि ड्राइवर को फौरी एहसास रहे कि टर्न सिग्नल अभी तक ऑन है। अगर ये आवाज अचानक खत्म कर दी जाए तो वहाँ से ड्राइवर उलझन का शिकार हो सकते हैं। यानी आज जो आवाज आप हर रोज सुनते हैं वो दरअसल किसी मशीन की मजबूरी नहीं, बल्कि इंसानी आदत को मद्देनजर रखकर बनाया गया एक नफ्सियाती इशारा है। अब जब भी आप गाड़ी में टर्न सिग्नल ऑन करेंगे तो याद रखिएगा कि यह सिर्फ आवाज नहीं, बल्कि तकरीबन एक सदी पुरानी इंजीनियरिंग और इंसानी नफ्सियात का दिलचस्प इम्तजाज है।